के इलाके जिंगजियांग में इस साल भी सालाना आइस फेस्टिवल हुआ, जिसमें मकामी शहरियों और मुल्क भर से सयाहों ने शिरकत की। तकरीब के दौरान शहरियों में तोहफे तकसीम किए गए। इस मौका पर फनकारों ने अपने फन का शानदार मुजाहरा किया। -30 डिग्री की सर्दी में शहरी मछलियों का शिकार करते रहे। बच्चे और खवातीन भी मेले से खूब लुत्फ अंदोज हुए। दिन भर के शिकार के बाद शुरका ताजा मछलियों को भून कर खाते हैं, जबकि फेस्टिवल में पकड़े जाने वाली मछलियों को सुखाकर भी खाया जाता है।